अभी गाड़ी गंदी होनी थी इस टाइम बस। अभी गाड़ी की तो डिलीवरी भी लेने जानी है। अरे गाइस आप लोग कब आए? ये देखो गाइस, गाड़ी गंदी हो गई मेरी। क्या करें हम लोग, बताओ। अभी हम लोग को गाड़ी की डिलीवरी भी लेनी है। अभी एक काम करते हैं, हम लोग करते हैं कि गाड़ी को धुल लिया और खुद भी नहा लिए। खुद तो अंदर बैठे हुए हैं। काम करते हैं, गाड़ी को धुल लेते हैं, फिर निकलते हैं डिलीवरी के लिए गाड़ी की। ठीक है गाइस। गाइस अब क्या कहते हैं कि इसको थोड़ी देर के लिए, मतलब अभी मैंने इसको गाड़ी को धो देता हूँ, तो गाड़ी को धोने के बाद मिलते हैं गाइस मैंने गाड़ी को धो दिया है। अब चलते हैं गाड़ी की डिलीवरी लेने। अपनी न्यू कार आ रही है और वहाँ आपको मैं दिखाऊंगा पहुँच के। ठीक है गाइस, वहीं पर ही गाड़ी मिलेगी हम लोग को। अरे कहाँ ठोकूं? ठोक रहा हूँ मैं भाई, सीधा ठोक रहा हूँ। अब बंद हो रहा है, इतने में कोई चोर घुस जाएगा। तो अभी हम लोग पहुँच के आपको दिखाते हैं सब कुछ। तो गाइस हम पहुँच गए और वहाँ पर अपनी गाड़ी खड़ी और मस्त क्रैकर व्रैकर फूट रहे हैं कि हम लोग आ गए। चलिए अब निकालते हैं गाड़ी से सीधा। पहुँच गए गाड़ी के पास। गाइस ये देखो सब क्रैकर फूट रहे हैं। ये देखो गाइस, ये अपनी गाड़ी चेकआउट करो गाइस। एक बार आप चेकआउट करो गाड़ी, क्या मस्त लग रही है। अभी मैं आपको अंदर बैठ के भी दिखाता हूँ। ये देखो गाइस मैं अंदर बैठ गया और क्या ही मक्खन गाड़ी है। एकदम चला के देखता हूँ, एकदम मज़ा आ जा रहा है गाइस। वाह मज़ा आ गया। तो गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।